हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। तो अभी 2-3 दिन से मेरी तबीयत भी खराब है, बिल्कुल भी मैंने वीडियो नहीं बनाई है और अथक की तबीयत भी बहुत खराब चल रही है। तो अथक को खांसी जुकाम हो रहे हैं, मम्मी इसकी रहती नहीं है, तो पूरे दिन मुझे इसकी टेंशन बनी रहती है और खांसी इसकी कितनी दवाई दिला दी फिर भी ठीक नहीं हो रही है। तो मैं इसके लिए बनाने आई हूँ किचन में तुलसी और अजवाइन का पानी बनाने आई हूँ। मैंने नेट में देखा था कि तुलसी अजवाइन अगर बच्चों को दे देते हैं थोड़ा सा पानी में उबाल के तो उनकी खांसी ठीक हो जाती है। और कई मैंने घरेलू और भी उपाय देखे नेट में, तो वो मैं सोच रही हूँ इसके कर दूं तो थोड़ा ठीक हो, क्योंकि इसका जुकाम बिल्कुल सही नहीं हो रहा है। और आज तो इसकी छुट्टी है और स्कूल जाने में फिर परेशानी होती है इसको, तो बोल दे कुछ बोलेगा। तो इसकी तबीयत खराब है तो मेरा मन भी नहीं लगता है, मुझे ये लगता है भाई इसकी मम्मी रहती नहीं है तो मैं इसको क्या दूं क्या नहीं दूं, ऐसे मेरे को लगता रहता है। तो पूरे दिन मैं इसकी टेंशन से भी कुछ बीमार हो जाती हूँ। तो 2 दिन से मेरी भी बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, आप लोगों को ब्लॉग नहीं मिले हैं। तो आज मैंने सोचा कि चलो, अभी मैं खुद ही उठी हूँ, 11 बज गई है। सुबह शिप्राक घर से आई थी नहाकर, उसके बाद मैं सो गई थी चाय पी के, जिसकी मैं अब उठी हूँ और अभी बज गई है 11:15 दोपहर की बज गई है। और अथक को खांसी लगातार आई जा रही है, तो मैं सोची इसके लिए अजवाइन का पानी बना देती हूँ। तुलसी और अजवाइन तो बनाते हैं, तुलसी अजवाइन का पानी आप भी दे सकते हैं। 10-11 साल के बच्चों को तुलसी अजवाइन का पानी दे सकते हैं, या लौंग का पानी देती हूँ मैं वैसे इसको रोज बना के, उससे भी इसके काफी फर्क पड़ता है। तो अभी मैं तुलसी अजवाइन का पानी बना रही हूँ। अच्छा, रेस्ट कर ले। तो पानी मैंने चढ़ा दिया है, इसमें मैं तुलसी के पत्ते डाल दूंगी थोड़े से, और इस पानी को अजवाइन डाल के और बिल्कुल आधा कर दूंगी, उबाल के आधा कर दूंगी इस पानी को बिल्कुल। तो चुटकी भर मतलब थोड़ी सी अजवाइन डाल दूंगी और पानी उबल के आधा हो जाएगा तब मैं अथक को दे दूंगी। हो सकता है आज मैं आपकी सुझाव वाली वीडियो बनाकर आपको मतलब आ जाएगी आज दोपहर तक, अगर आ सकी तो। जो आपने सुझाव दिए थे बहुत अच्छे लगे मुझे, और सभी के नाम लेकर मैं आज आपकी सुझाव वाली वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि वो बहुत जरूरी है। मैं बहुत दिन से आपको कह रही हूँ कि वीडियो बनाऊंगी, लेकिन बन नहीं पाई वीडियो मेरी। तो आज हो सकता है मैं बना दूं वो वीडियो, और कुछ ब्लॉग को भी जारी रखूंगी। बाकी मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, तो बस लगा लिया है मैंने, सोचा चलो कैमरा लगा देते हैं। तो पानी उबल रहा है और ऐसी चीजें बच्चों को दे सकते हैं हम घरेलू, मतलब कुछ घरेलू रेमेडी भी बना लेनी चाहिए, क्योंकि दवाई से बच्चा परेशान होता है बहुत ज्यादा, जी भी घबराने लगता है बच्चों का। तो ज्यादा दवाई भी नुकसान करती है, इसलिए मैं इसको ज्यादातर घरेलू देती रहती हूँ। तो भाप भी दे सकते हैं हम बच्चों को, जैसे गर्म पानी करके, या तो विक्स वाला भाप दे दें या फिर खाली भाप दे दें बच्चों को, तो भाप से भी ठीक हो जाता है। और पानी देते रहें बच्चों को, तो पानी पीते रहें, वो जैसे गुनगुना पानी पीते रहें। पानी की भी कमी हो जाती है, छींक वगैरह आती है या कुछ आता है, उसको खांसी आती है, तो बच्चे का गले में सूजन वगैरह आ जाती है, तो थोड़ा थोड़ा गर्म पानी भी देते रहें, तो उससे भी बच्चे ठीक रहते हैं। शहद दे दे, शहद और अदरक भी मिला के दे सकते हैं बच्चे को। तो वो भी मैं सोच रही हूँ कि अदरक को उसका रस मतलब निकाल लूंगी कस के, और फिर उसमें शहद मिला के उसको दे दूंगी। तो दिन भर में मतलब उसको थोड़ी थोड़ी कोई ना कोई चीज देती रहती हूँ, जिससे उसकी खांसी थोड़ी कम हो जाती है। तो मतलब उसकी बीमारी से मैं भी परेशान रहती हूँ, और मुझे बड़ा दुख लगता है कि उसकी मम्मी नहीं रहती है, और उधर मम्मी का भी दिल ऐसा उसका होता रहता है कि पता नहीं अथक कैसे है। बीच में फोन आता है, उसको फोन करने का भी टाइम कम मिलता है, वहां पर बिजी ज्यादा रहती है। तो फिर एक बार फोन तो भी आता है उसका कि अथक कैसे है।
तो वो ये कि बोलते के बीच में भी वो खांसी उसको आती रहती है, तो उसकी मम्मी परेशान होती है, जबकि मैं पूरा ध्यान रखती हूँ और वो मेरे विश्वास से ही जाती है कि चलो मम्मी मेरी ध्यान रख लेगी अथक का। तो मैं उसकी जो मम्मी है अथक की, उससे भी ज्यादा ध्यान रखती हूँ इसका। लेकिन मैं खुद भी ठीक नहीं रहती हूँ, थोड़े थोड़े दिनों में मेरी खुद की भी तबीयत खराब हो जाती है, फिर भी मैं उठ के उसका पूरा ध्यान रखती हूँ, उसके खाने पीने का या उसकी दवाई का है या कुछ भी है। सुबह उसकी मम्मी एक खुराक दे के जाती है उसको दवाई की, नाश्ता करवा के उसको दवाई भी दे के जाती है, 8 बजे जाती है। तो फिर जो पीछे से संभालना है वो मैं फिर उसको संभाल लेती हूँ। तो ये पानी आधा हो गया, छान के उसको दे दूंगी मैं।